Hello students, now I am here with my next video on electrostatics. This video will deal with one of the most important section from electrostatics, its Gauss theorem and its applications. Definitely you are bound to get a question based on this in your final exams, in CBSE board exams, also in your competitive exams. So Gauss theorem. Now first of all, what is Gauss theorem? What Gauss said? गॉस ने क्या कहा? गॉस ने कहा कि अगर हमारे पास कहीं पे भी कोई क्लोज्ड सरफेस है वैक्यूम में, उसमें से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करेंगी, दैट इज कॉल्ड योर इलेक्ट्रिक फ्लक्स. गॉस ने कहा द टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पासिंग थ्रू एनी क्लोज्ड सरफेस, सरफेस कैसा होना चाहिए? क्लोज्ड होना चाहिए. सो उसने कहा द टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स passing through any closed surface in vacuum is always equal to 1 upon epsilon 0 times. Epsilon 0 is your permittivity of free space. So 1 upon epsilon 0 times the total charge enclosed by that closed surface. This was the statement made by Gauss. Ye karne se pehle, before I should write the statement, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं. इलेक्ट्रिक फ्लक्स मैंने तुम्हें क्या बताया था? द नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पासिंग थ्रू अ क्लोज्ड सरफेस, कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक क्लोज्ड सरफेस में से पास करती हैं, उन्हें हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं. अगर हमने कोई भी क्लोज्ड सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के पाथ में रखा है, तो उस क्लोज्ड सरफेस में से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास कर रही है, दैट इज कॉल्ड योर इलेक्ट्रिक फ्लक्स. ओके, इसके फिर हमने तीन केसेस डिस्कस किए थे, यू कैन वॉच द प्रीवियस वीडियो. सो स्टेटमेंट ऑफ गॉस थ्योरम क्या कहती है? ये थ्योरम कहती है अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरम द टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पासिंग थ्रू A closed surface. Surface हमेशा closed होना चाहिए. So according to this theorem, the total electric flux passing through a closed surface in vacuum is equal to 1 upon epsilon 0 times the total charge enclosed by the closed surface. ये statement है Gauss. According to this theorem, the total electric flux passing through a closed surface in vacuum is equal to 1 upon epsilon 0, where your epsilon 0 is permittivity of free space, times the total charge enclosed by the closed surface. Or we can write it, total electric flux phi of E will be equal to closed integral of E dot dA will be equal to 1 upon epsilon 0 times the total charge enclosed. यहां हम इसे कैसे लिख सकते हैं? Phi of E is closed integral of E dot dA is equal to Q upon epsilon naught, where Q is the total charge enclosed. ये जो circle यहाँ बीच में लग रहा है, this is indicating that the surface which we have taken is a closed surface. So this is called your closed integral. अब ये integral आया कहाँ से? कुछ लोगों को ये question परेशान कर रहा होगा. उसके लिए you just need to remember the electric flux. इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला क्या था? डी फाई ई इज इक्वल टू ई डॉट डी ए, यही था. नो डी फाई ई वॉज वॉट? स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स. तो अगर हमें टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स चाहिए होगा तो क्या करेंगे? इंटीग्रेट करेंगे. सो अगर डी फाई ई को इंटीग्रेट करते हो तो डी फाई ई की इंटीग्रेशन क्या हो गई? फाई ऑफ ई, और इस साइड में इंटीग्रेट किया होगा. सो इंटीग्रेशन ऑफ ई डॉट डी, दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ गॉस थ्योरम. ठीक है,
ये तुम्हें याद रखना है, phi of e is equal to closed integral of e dot da is equal to q upon epsilon 0. Now, there will be another term which will be used while we will use Gauss theorem. This is your Gaussian surface. I will use this term, Gaussian surface. तो ये Gaussian surface क्या है? ये Gaussian surface एक imaginary surface है जो चार्ज को इंक्लोज करता है. दिस इज यूज फॉर मेकिंग अवर कैलकुलेशन इजी. इट कैन हैव एनी शेप, बट जनरली फॉर सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स गॉसियन सरफेस इज टेकन एज सिलेंडर, एंड फॉर पॉइंट ऑब्जेक्ट्स गॉसियन सरफेस इज टेकन एज स्फीयर. अदरवाइज इट कैन हैव एनी शेप, बट दैट विल मेक अवर कैलकुलेशन अ बिट कॉम्प्लेक्स एंड अ बिट लेंथी. सो आई एम giving you the two most frequently used Gaussian surface. One is a cylinder and other one is a sphere. अब होता क्या Gaussian surface? ये एक ऐसा imaginary closed surface होता है जो दिए गए charge को अपने अंदर enclose करता है. और इसकी property ये होती है, इसके surface के हर एक point पे electric field intensity की value हमेशा क्या रहती है? Same रहती है. Electric field intensity you have studied earlier. ठीक है, kq upon r square. So Gaussian surface क्या है? एक ऐसा सरफेस जो दिए गए चार्ज को इनक्लोज करता है और इसके सरफेस के हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू हमेशा क्या रहती है? सेम रहती है. ऐसे सरफेस को नाम दिया गया है Gaussian surface. So Gaussian surface is a surface which encloses the charge and its property is that the value of electric field intensity remains same at its every point on its surface. Gaussian surface एक ऐसा surface है जो दिए गए charge को enclose करता है और इसकी property ये होती है, speciality ये होती है कि इसके surface के हर एक point पे electric field intensity की value हमेशा क्या रहती है? Same रहती है. ठीक है, और एक चीज और याद रखना कि जब भी किसी conductor को charge दिया जाता है वो सारा चार्ज यूनिफॉर्मली कहां डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है? उसके सरफेस पे. इन द नेक्स्ट सेक्शन आई विल गिव यू अ प्रूफ फॉर दिस आल्सो व्हाई इट हैपेंस, बट यहां पे अभी फिलहाल याद रखो दैट व्हेनेवर चार्ज इज गिवन टू अ हॉलो कंडक्टर इट गेट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर इट्स सरफेस. सारा चार्ज उसके सरफेस पे आ जाता है. ठीक है, गॉस थ्योरम की स्टेटमेंट नोट डाउन कीजिए, देन आई विल डू द प्रूफ फॉर गॉस थ्योरम. आप इसे नोट कीजिए. Now we will do the proof of Gauss theorem. देखिए proof के लिए let करते हैं, हमारे पास एक point है O. इस point पे मैं point charge plus Q रखता हूँ. ठीक है, मैंने point लिया O, वहाँ पे plus Q charge रखा, point charge. एक sphere consider करते हैं, let us consider a sphere having radius R. I told you that whenever charge is given to a conductor, it gets uniformly distributed over its surface. So, sara charge kahan aa jayega? Surface pe aa jayega. Ye sara charge uniformly yahan surface pe distribute ho jayega. Now, this surface now will act as a Gaussian surface because what was the requirement for Gaussian surface? It should enclose the charge. So, dekho charge ko enclose kar raha hai. और इसके सरफेस के हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू सेम रहेगी. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज kq upon r square. सो ऑन द सरफेस एट एवरी पॉइंट रेडियस r इज व्हाट? सेम. सो ये जो सरफेस बना ये क्या बिहेव करेगा? इट विल बिहेव एज गॉसियन सरफेस. सो
let us consider point charge plus Q at O. Consider a sphere of radius R enclosing the charge. Let करते हैं एक स्फीयर जिसका रेडियस आर है और वो चार्ज को इनक्लोज कर रहा है. नाउ दिस स्फीयर विल एक्ट एज गॉसियन सरफेस. ये स्फीयर एक्ट करेगा एज अ गॉसियन सरफेस. देयरफॉर द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट every point of the sphere or Gaussian surface is given by क्या हो जाएगी electric field intensity. electric field intensity का formula kq upon r square into r cap. और electric field की direction अगर तुम्हें याद हो पॉजिटिव चार्ज की वजह से डायरेक्टेड अवे और नेगेटिव चार्ज की वजह से डायरेक्टेड टूवर्ड्स. तो पॉजिटिव चार्ज है तो ये डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्टेड अवे. कौन रिप्रेजेंट कर रहा है आर कैप. इसे फर्स्ट बनाते हैं. सम ऑफ द स्टूडेंट्स दे वर सेइंग दैट दे आर हैविंग सर्टेन ऑडियो प्रॉब्लम्स व्हाइल वाचिंग द वीडियो. माय एडवाइस फॉर देम इज डू यूज योर हेडफोन्स व्हाइल वाचिंग द वीडियो एंड टू इंप्रूव द बोर्ड क्वालिटी यू कैन सिलेक्ट 360p, 480p from the setting section of the video. Okay? So, electric field intensity at every point of the Gaussian surface or the sphere is given by kq upon r square into r cap. अब मैं क्या करता हूँ? इस sphere की एक छोटा सा area element लेता हूँ d. Let us consider a small area element dA of sphere. Sphere का small area element मैंने लिया dA. तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं dA vector is dA into n cap. याद करो class 11th. किसी भी a vector को तुम क्या लिखते थे magnitude into यूनिट वेक्टर. मैग्नीट्यूड इनटू डायरेक्शन बिकम्स अ कंप्लीट वेक्टर. सो डीए वेक्टर को मैंने लिखा डीए मैग्नीट्यूड इनटू यूनिट वेक्टर. और इसका यूनिट वेक्टर क्या होगा परपेंडिकुलर टू द सरफेस ये डायरेक्शन एन कैप की. ठीक है डीए इज अ एरिया एलिमेंट तो उसका जो वेक्टर होगा उसे मैं लिख सकता हूं मैग्नीट्यूड इनटू डायरेक्शन. ये बन गया मेरा सेकंड. टेकिंग डॉट प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट एंड सेकंड. Taking dot product, dot ही क्यों ले रहा हूं because I am dealing with flux and flux is a scalar quantity. So taking dot product of first and second. अगर मैं first और second का dot product लूंगा तो देखो क्या आ जाएगा E vector dot dA vector is equal to KQ upon R square multiplied by dA into R cap dot n cap. क्योंकि dot product अगर तुम्हें याद हो is always between two vectors. KQ upon R square is a scalar. DA magnitude is a scalar. तो vectors कौन है R cap और n cap. तो dot उन्हीं के बीच में आएगा. And if you remember class 11, the dot product of two unit vectors is always one. तो ये factor पूरा कितना हो गया one हो गया. So you are left with E vector dot DA is equal to kq upon r square into d. Let this be your equation number 3. ये हमारी equation 3 बन गई. Integrating both sides. दोनों तरफ integrate करते हैं. Integrating both sides. क्या आ जाएगा? Closed integral of e dot da is equal to closed integral of kq upon r square into dA.
ठीक है. नाउ क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ ई डॉट डी अकॉर्डिंग टू योर स्टेटमेंट ऑफ गॉस थ्योरम फाई ऑफ ई भी लिख सकते हैं. तो मैं इसे लिख रहा हूं फाई ऑफ ई इज इक्वल टू क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ ई डॉट डी ए इज इक्वल टू के क्यू अपॉन आर स्क्वायर बाहर इंटीग्रेशन ऑफ डी ए. नाउ व्हाट इज डी ए? डी ए इज द स्मॉल एरिया एलिमेंट ऑफ दिस स्फीयर. तुम जब इतने छोटे छोटे सारे एरिया एलिमेंट्स को इंटीग्रेट करोगे तो व्हाट यू विल गेट? यू विल गेट द टोटल सरफेस एरिया ऑफ द स्फीयर. और वो कितना होता है? फाई ऑफ ई इज क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ ई डॉट डी ए इज इक्वल टू के क्यू अपॉन आर स्क्वायर इंटू इंटीग्रेशन ऑफ डी ए विल बी 4 pi r square surface area of sphere. d is the small area element of sphere. When you will integrate it, you will get the total area of the sphere, surface area of the sphere. वो कितना होता है? 4 pi r square. मैंने वही substitute किया. Note down कीजिए video को यहाँ तक. After that, we'll move further. Now, moving further, हमारे पास आ गया phi of E, let me rewrite it, closed integral of E dot dA is equal to K. K की value डालूं अगर मैं 1 upon 4 pi epsilon 0 into Q upon R square into क्या आ रहा है? 4 pi R square. देखिए, 4 pi and 4 pi R square and R square cancel out. तो हमारे पास क्या बचा है? Phi of E is closed integral of E dot dA is equal to Q upon epsilon 0. Hence proved. This was Gauss theorem. यही तो कहती है Gauss theorem. The total electric flux over any closed surface in vacuum is always equal to 1 upon epsilon 0 times the total charge enclosed by the closed surface. So इस surface ने कितना charge enclosed किया था? Q. So this is the proof of Gauss theorem. Now special cases. Special cases. Case 1 कहता है अगर closed surface के अंदर कोई charge है ही नहीं, if Q is zero, that is closed surface does not have any charge. अगर closed surface के अंदर कोई charge ही नहीं है तो flux कितना होगा? Phi of E is closed integral of E dot dA will be what? Zero. So flux कितना हो जाएगा? Zero. अगर closed surface के अंदर कोई charge ही नहीं है तो flux कितना हो जाएगा? Zero. Let me pause it. There was someone on the door. In this home teaching, there will be small hiccups. I'm extremely sorry for that. So, moving ahead, if the closed surface does not have any charge, your flux will be what? Zero. Now, case 2. If the closed surface is enclosing an equal and opposite charge, या तुम बोल सकते हो, you can assume that there is a dipole inside the closed surface. So flux कितना होगा? So case second is, if the closed surface encloses equal and opposite charge, or you can write a dipole. So if the closed surface is enclosing an equal and opposite charge, तो क्या होगा? Suppose प्लस माइनस क्यू चार्ज है तो फ्लक्स कितना हो जाएगा? Phi of E is closed integral of E dot dA will be plus Q minus Q upon epsilon 0. दोबारा फ्लक्स कितना हो गया? Zero. So if your closed surface encloses a dipole or a pair of equal and opposite charges, then also the flux is
0. Case 3. If the closed surface encloses n number of charges, Q1, Q2, Q3, so on to Qn. अगर इस closed surface के अंदर बहुत सारे charges हैं, Q1 है, Q2 है, Q3 है, so on to Qn है, तो flux कैसे निकाला जाएगा? So your flux will be closed integral of E dot dA will be Q1 upon epsilon 0 plus Q2 upon epsilon 0, so on to Qn upon epsilon 0. Or in short, you can write it 1 upon epsilon 0 summation of Qi, where I varies from 1 to n. Summation means all the terms are being added. So when you will substitute I as 1, you will get Q1 upon epsilon 0. When you will substitute I as 2, you will get Q2 upon epsilon 0. And summation is showing that all the terms are being added. So this is the proof of Gauss theorem and the special cases. Three special cases hain. Agar closed surface ke andar charge nahi hai, to flux 0. Agar closed surface ke andar do equal or opposite charge hain, tab bhi flux 0. Aur agar closed surface ke andar bahut sare charges hain, to unka algebraic sum le lo aur flux ko find out kar. You can pause the video, note down this, then we'll move for the next topic. Now, here are few questions based on electric flux, finding electric flux using Gauss theorem. We have used this formula earlier in the earlier questions also. Now, you know the reason from where the formula comes. Your first question is, a point charge of 1 microcoulomb is at the center of a cubic Gaussian surface 8.85 cm on the edge. What is the net electric flux through the surface of the cube? So you know that the formula for finding flux is, it's Q upon epsilon 0. Now what is Q given here? A point charge of 1 microcoulomb. So 1 into 10 to the power minus 6 divided by the value of epsilon 0. You know that it's 8.854 into 10 to the power minus 12. Okay, now for saving time, let me use calculator, but you have to do it manually. So 1 divided by 8.854, you will get it to be 0.113 into 10 to the power minus 6. Now units for flux. Kya units honge flux ke liye? Dekhiye. Formula is E into dA. E, electric field intensity, was Newton per coulomb, area ka unit, meter square. So Newton per coulomb, meter square. This is your answer for the first question. Now in second question, he says, what is the net electric flux through the Gaussian surface? Ye ek surface diya, isme charge hai, plus 3 microcoulomb, minus 6 microcoulomb, minus 3 microcoulomb, or plus 5 microcoulomb. कह रहा है इसका टोटल फ्लक्स क्या होगा? So now this resembles to the third case when a closed surface is having number of charges. तो क्या फॉर्मूला है फ्लक्स निकालने का? It's always Q1 plus Q2 plus Q3 upon epsilon 0. तीन ही चार्ज है, चौथा कहाँ है? बाहर. इसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा फ्लक्स में 5 microcoulomb का, because it is outside the Gaussian surface. Flux deals with the surface, deals with the flux which is enclosed by the surface. So 5 microcoulomb is outside the Gaussian surface, so it will have no contribution in the flux. So kya aa jayega? Plus 3 plus minus 6 plus minus 3. Sabse common le liya maine 10 to the power minus 6 microcoulomb upon aa gaya epsilon 0 kat gaya. Minus 6 upon epsilon 0 into 10 to the power minus 6. ये flux होगा. और negative sign क्या indicate कर रहा है? This is
inwards flux. I told you that if flux comes out to be positive, it is outward flux. If flux comes out to be negative, it is always inward flux. So questions, these questions are very simple. Now moving on to the next. If 1 coulomb of charge is placed at the center of cube of side 1 of side 10 cm, calculate the total flux of the cube. Second part, calculate flux coming out of any face. Now you all know that flux is cube is having what? 6 faces. ठीक है? So total flux तो कैसे निकलेगा? Q upon epsilon 0 कितना है? 1 over 8.854 into 10 to the power minus 12, ये इतना ही आ जाएगा, 0.113, ठीक है? तो हम इसे शायद हम मिस कर गए, तो 1 divided by ये आया 0.113, तो ये ऊपर गया तो plus 6 हो जाएगा, ठीक है? तो into 10 to the power 12 न्यूटन पर कूलम मीटर स्क्वायर के ऑपरेशंस को थोड़ा सा चेक कर लेना, ठीक है? ये आंसर होगा फर्स्ट पार्ट का, ये पूरे क्यूब में से जो फ्लक्स, अब वो कह रहा है पूरे क्यूब में से फ्लक्स का मतलब 6 के 6 फेसेस से जो फ्लक्स बाहर आ रहा है, अब वो कह रहा है किसी एक से कितना आ रहा है, तो क्या करेंगे सेकंड पार्ट के लिए, 6 से डिवाइड कर देंगे पूरे क्यूब में से q / epsilon 0, तो किसी एक फेस में से कितना होगा 1 upon 6 multiplied by q upon epsilon 0. तो जो तुम्हारा flux आ रहा है, उसे 6 से divide कर दो, that will give you answer. Last question. An electric flux of minus 1000 newton meter square per coulomb. Minus means कौन सा flux है? Inward flux. It passes through a surface of 5 centimeter radius centered on the charge. First part. How much electric flux would pass through the surface if its radius is doubled? कह रहा है अगर radius को double कर दिया जाए, तो अगर पहले flux minus 1000 था, तो अब कितना pass करेगा? Always keep this into mind. Flux is independent of area. Radius बढ़ाने से flux change नहीं होता है. कुछ लोग सोच रहे होंगे कि वो E dot dA में तो area आ रहा था, लेकिन वो cancel out हो गया था जब हमने values डाली थी. So flux is independent of radius. Radius ज़्यादा या कम करने से flux पे कोई भी effect नहीं पड़ता. So first part का answer होगा no change. First part का answer क्या होगा? No change. Second part के लिए क्या है? Find the value of charge causing this flux. चार्ज निकालना है, लगाओ ये फॉर्मूला, phi of e is q upon epsilon 0, q निकालना है, epsilon 0 की वैल्यू तुम जानते हो, और phi of e दिया है, नेगेटिव आएगा, मतलब इनवर्ड फ्लक्स. यू कैन सॉल्व दीस क्वेश्चंस योरसेल्फ नाउ, यू विल नॉट बी हैविंग एनी डिफिकल्टी रिलेटेड टू क्वेश्चंस ऑफ फ्लक्स. फ्यू क्वेश्चंस व्हिच वी हैव डन अर्लियर, फाइंडिंग the flux of left side, finding the flux of right side, then finding the total flux and then finding the total charge. Combine those numericals with these, then you will not find any difficulty on numericals based on electric flux. You can pause the video, note down it. After this, we'll move on to the next topic. Now, the next topic is deduction of Coulomb's law using Gauss theorem. हम Gauss theorem का प्रयोग करते हुए Coulomb's law को प्रूव करेंगे. Coulomb's law, you all know that as 1 upon 4 pi epsilon 0, F is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 upon R square. So, let's prove Coulomb's law using Gauss theorem. देखिए, इसके लिए, मैं let करता हूँ, मेरे पास एक sphere है, इसका सेंटर O है और रेडियस R है. इस स्फीयर को मैं प्लस Q चार्ज देता हूं, ये सारा चार्ज कहां डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा? सरफेस पे. व्हेनेवर चार्ज इज गिवन टू अ कंडक्टर, इट गेट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर इट्स सरफेस. तो ये सारा चार्ज कहां आ गया? उसके सरफेस पे आ गया. सो अब लेट करते हैं, अच्छा इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन क्या होगी? पॉजिटिव चार्ज है तो बाहर की तरफ, और अगर इस स्फीयर का मैं स्मॉल एरिया एलिमेंट dA लूंगा, तो इस dA का परपेंडिकुलर भी कहां जाएगा? बाहर की तरफ.
क्योंकि स्फीयर पे परपेंडिकुलर इज ऑलवेज डायरेक्टेड आउटवर्ड्स परपेंडिकुलर टू द सरफेस. सो क्या किया मैंने, मैंने एक स्फीयर लिया जिसका सेंटर ओ रेडियस आर. इस स्फीयर को मैंने प्लस क्यू चार्ज दिया जो सारा इसके सरफेस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया. नाउ यूजिंग गॉस थ्योरम वी हैव, अगर हम गॉस थ्योरम यूज करें तो गॉस थ्योरम कहती है टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज इक्वल टू क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ ई डॉट डीए इज इक्वल टू क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो. और मैं ऐसे लिख सकता हूं ई डॉट डीए इज इक्वल टू क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो. डॉट हटाते हैं, अगर हम डॉट हटाएंगे तो आ जाएगा ई डीए कॉस थीटा. Where theta is the angle between direction of electric field intensity and area vector which is perpendicular to the surface. So surface area element है dA, इसके perpendicular vector है n cap. तो E और n cap के बीच में angle theta कितना है, 0 degree. So here theta is equal to 0 degree. डालो closed integral of E dA cos 0 is q upon epsilon 0. cos 0 1 होता है, so closed integral of e dA is q upon epsilon 0. electric field intensity Gaussian surface है, electric field intensity constant है, और constant integration में हमेशा बाहर आ जाता है, अंदर रह गया closed integral of dA q upon epsilon 0. dA is the small area element. इस छोटे छोटे जितने भी dA हैं सबको इंटीग्रेट करोगे तो सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर तो वो कितना हो गया, 4 पाई आर स्क्वायर इज इक्वल टू q अपॉन एप्सिलॉन 0. E इज q अपॉन 4 पाई आर स्क्वायर इनटू एप्सिलॉन 0. ये हमारे पास क्या आ गई, इलेक्ट्रिक फील्ड. हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ रही है, 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 q अपॉन r स्क्वायर फर्स्ट बन. लेकिन बट आवर प्रीवियस नॉलेज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का रिलेशनशिप फोर्स के साथ ये भी है. डेफिनेशन याद करो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की, इट इज डिफाइंड एज द फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय अ चार्ज प्लेस्ड एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, दैट इज e इज इक्वल टू f अपॉन q नॉट. तो जरा वन में पुट करते हैं, e की जगह f अपॉन q नॉट इज इक्वल टू 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 q अपॉन r स्क्वायर. क्रॉस मल्टीप्लाई करो, f इज 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 q इनटू q नॉट अपॉन r स्क्वायर. देखो दिस इज व्हाट कूलम्स लॉ, ये तो कहता है कूलम्स लॉ, 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 इनटू फर्स्ट चार्ज इनटू सेकंड चार्ज डिवाइडेड बाय डिस्टेंस का स्क्वायर. सो दिस इज proof of Coulomb's law using the concept of Gauss theorem. This is how you can prove Coulomb's law using Gauss theorem. ठीक है? E बाहर क्यों आया यहाँ पे? Constant है क्योंकि ये surface is behaving as what? ये behave कर रहा है अब Gaussian surface. और Gaussian surface की property है कि उसके surface के हर एक point पे electric field intensity same रहती है. Same रहती है मतलब कांस्टेंट रहती है, और कांस्टेंट इंटीग्रेशन में हमेशा कहां आ जाते हैं, बाहर. नोट डाउन दिस, देन वी विल मूव टू द एप्लीकेशंस ऑफ गॉस थ्योरम. नाउ मूविंग ऑन टू द एप्लीकेशंस ऑफ गॉस थ्योरम, दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट सेक्शन, इंपॉर्टेंट हेडिंग रादर. First application is expression for electric field intensity due to an infinitely long uniformly charged wire, line or rod. एक uniformly charged rod, line या wire की वजह से हमें electric field intensity का formula find out करना है. So let करते हैं हमारे पास ये एक uniformly charged, let करते हैं हमारे पास ये एक rod है, wire है या line है जिसकी लेंथ L है. ठीक है, मैं इस पे चार्ज को यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करता हूं, ये मैंने
मैंने चार्ज को इस पे यूनिफॉर्मली क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट किया. एंड आई हैव टोल्ड यू दैट फॉर फाइंडिंग इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी यूजिंग गॉस बॉस थ्योरम वी नीड टू हैव अ गॉसियन सरफेस. और रॉड जैसी शेप्स के लिए सिलिंड्रिकल गॉसियन सरफेस, पॉइंट चार्जेस के लिए स्फेरिकल गॉसियन सरफेस. और भी शेप्स हो सकती हैं बट दिस मेक्स अवर कैलकुलेशन इजी. सो यहां मैं एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस लेता हूं. ये लिया मैंने एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस. ये जो रॉड हमने ली है इसकी लेंथ एल है और इट इज इनक्लोजिंग चार्ज क्यू. ये हमारे पास एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस आ गया जिसका जो रेडियस होगा वो कितना होगा. हाँ, अगर तुम ध्यान से देखो सिलेंडर को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं. एक इसका ये वाला सरफेस S1 नाम देता हूं, एक इसका ये सेंटर वाला सरफेस S2 नाम देता हूं, और इसका एक ये वाला सरफेस इसे नाम देते हैं S3. सिलेंडर इज सिमिलर टू दिस. ये टॉप वाला सरफेस S1, बॉटम वाला सरफेस S3, मिडल वाला सरफेस S2. ठीक है. अब अगर ये जो टॉप वाला सरफेस है इस पे मैं परपेंडिकुलर बनाऊं तो कहां जाएगा, ऊपर की तरफ. और अगर सिलेंडर को ऐसे लिटाया गया है तो इसका परपेंडिकुलर कहां जाएगा, बाहर की तरफ. लेट करते हैं ये वेक्टर की डायरेक्शन है. बॉटम वाले का भी बाहर की तरफ ये गया. और सेंटर वाले का कहां जाएगा, ऊपर की तरफ. ठीक है. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन देखते हैं इन तीनों सर्फेसेस पे. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पॉजिटिव चार्ज की वजह से यू ऑल नो दैट इज ऑलवेज डायरेक्टेड अवे फ्रॉम द चार्ज. तो ये गई इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन S1 के लिए, यहां से भी अवे. ये S2 के लिए, यहां से भी अवे. ये S3 के लिए. तो देखो फॉर सर्फेस एस वन ई और डीए के बीच में एंगल कितना है. डीए इज द एरिया वेक्टर, एंगल है 90 डिग्री. यहां ई और डीए के बीच में एंगल कितना है, 0 डिग्री, सेम डायरेक्शन. यहां एंगल कितना है, 90 डिग्री. अगर ये फिगर हमें समझ आ गई तो क्वेश्चन इज वेरी इजी. हमने क्या किया, हमने एक वायर ली या एक रॉड ली जिसकी लेंथ एल थी, चार्ज उस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करवाया क्यू, एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस लिया. गॉसियन सरफेस सिलेंड्रिकल के तीन पार्ट्स हैं, S1, S2, S3, उसमें डिवाइड किया. S1 पे परपेंडिकुलर बनाया एरिया वेक्टर, S3 पे बनाया, S2 पे बनाया ऊपर की तरफ. इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देखी पॉजिटिव चार्ज की वजह से हमेशा डायरेक्टेड अवे. देखा फॉर सरफेस S1 एंगल कितना बन रहा है E और DA में 90, S2 के लिए 0, S3 के लिए 90. अब यूजिंग गॉस थ्योरम हमारे पास क्या है, phi of E is closed integral of E dot dA is equal to Q upon epsilon 0. ये पूरा क्लोज सरफेस है और हमने क्लोज सरफेस को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, S1, S2 और S3. So I can write it closed integral of S1 E dot dA plus closed integral of S2 E dot dA plus closed integral of E dot dA or S3 equal to what? Q upon epsilon 0. तीनों के डॉट हटाते हैं तो क्या आ जाएगा, cos theta. S1 के लिए theta कितना, 90. S2 के लिए theta 0 और S3 के लिए theta कितना, 90. cos 90 कितना होता है बच्चों, 0. इसका मतलब S1 वाला 0 हो जाएगा flux और S3 वाला भी क्या हो जाएगा, 0. 2 वाला आएगा closed integral of E dA cos 0 is equal to Q upon epsilon 0. ये clear हो गया. ये first और third 0 क्यों हुआ, क्योंकि इनके लिए E और area vector के बीच का angle 90 degree है और cos 90 हमेशा क्या होता है, 0. सिर्फ ये बचा E electric field Gaussian surface के हर एक point पे electric field intensity same रहती है constant. बाहर अंदर रह गया इंटीग्रेशन ऑफ डी ए, कॉस जीरो हो गया 1 इज इक्वल टू क्यू अपॉन एप्सिलॉन 0. ई इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ डी ए. व्हाट इज डी ए, डी ए इज द स्मॉल सेक्शन ऑफ द सिलेंडर.
छोटी छोटी सेक्शंस की इंटीग्रेशन लोगे तो हमें मिल जाएगा कर्व सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर, और वो कितना होता है 2 पाई आर एच। एच क्या है यहाँ पे, लेंथ एल, तो आ जाएगा ई इंटू 2 पाई आर एल इज इक्वल टू क्यू अपॉन एप्सिलॉन 0। ई इज ले आओ ये नीचे, क्यू अपॉन 2 पाई आर एल एप्सिलॉन 0। बट अगर तुम्हें याद हो Q upon L क्या होता है? Charge distributed per unit length is known as linear charge density denoted by lambda. Q upon L क्या है? Lambda. इसे कहते हैं linear charge density. First section में पढ़ा था. Substitute कर दो. तो हमारे पास electric field intensity क्या आ गई? Lambda upon 2 pi epsilon 0 r. Required expression. This is the formula for electric field intensity due to a infinitely long uniformly charged wire, line or rod. It's lambda upon 2 pi epsilon 0 r. और ये indicate कर रहा है that electric field is inversely proportional to r. जैसे जैसे distance बढ़ता जाएगा electric field क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी. This is first application of Gauss theorem. You can pause the video and note down this, then we'll move further. Now moving on to the second application of Gauss theorem. Its expression for electric field intensity due to uniformly charged infinite plane sheet of charge. Now let us have a plane sheet of charge having area A over which charge has been uniformly distributed. This distribution of charge is done by using the concept of surface charge distribution. Rod pe kya use kiya tha? Linear charge distribution. So surface charge distribution kiya humne sheet pe? Cylindrical Gaussian surface liya, because if you have to use Gauss theorem you need to have a Gaussian surface. So cylindrical Gaussian surface liya. Ye point P hai. शीट से r डिस्टेंस की दूरी पर जहां हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू को फाइंड आउट करना है. पहले की तरह सिलेंडर को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, s1 s2 s3. s1 का एरिया वेक्टर किस तरफ जाएगा, ये डायरेक्शन. s3 का एरिया वेक्टर ये डायरेक्शन, और s2 का एरिया वेक्टर ऊपर की तरफ ये डायरेक्शन. अब तीनों सर्फेसेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देख लेते हैं. देखो ये शीट इस तरह से रखी गई है, तो इस वाली साइड से इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड अवे, तो ये हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन. और इस वाले सर्फेस से इलेक्ट्रिक फील्ड अवे, ये हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन. गॉट इट, समझ में आया? ये रखी है शीट, यहां पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड अवे इस तरफ गई, यहां भी पॉजिटिव चार्ज है इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड इस तरफ गई. तो अगर ध्यान से देखें तो S1 के लिए एंगल कितना बन रहा है, 0 डिग्री. S2 के लिए देखो dA ऊपर और इलेक्ट्रिक फील्ड यहां तो इस तरफ यहां तो इस तरफ, मतलब थीटा कितना बन रहा है, 90. और S3 के लिए दोबारा कितना बन रहा है, 0. अब पहले की तरह गॉस थ्योरम लगाएंगे एंड इट्स वेरी इजी. सो यूजिंग गॉस थ्योरम वी हैव, क्या कहती है गॉस थ्योरम, पाई ऑफ ई इज क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ ई डॉट डीए इज इक्वल टू क्यू अपॉन एप्सिलॉन 0. टोटल सरफेस है, तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो लिखिए क्लोज्ड इंटीग्रल ऑफ EDA cos theta for S1, EDA cos theta for S2, EDA cos theta for S3 will be equal to what? Q upon epsilon 0. S1 के लिए theta 0, S2 के लिए theta 90, S3 के लिए theta 0. अगर 90 है तो ये वाली term क्या होगी, 0. तो यहां से क्या आ गया, क्लोज इंटीग्रल ऑफ EDA cos 0 1, ये वाला भी क्लोज इंटीग्रल ऑफ
EDA cos 0 1 इसके बराबर Q upon epsilon 0. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी गॉसियन सरफेस के लिए कांस्टेंट बाहर इंटीग्रेशन ऑफ DA प्लस इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बाहर इंटीग्रेशन ऑफ DA इज Q upon epsilon 0. नाउ व्हाट इज DA? DA इज द स्मॉल एरिया एलिमेंट ऑफ दिस शीट और शीट के छोटे छोटे एरिया एलिमेंट्स का सम करोगे इंटीग्रेट करोगे तो क्या मिल जाएगा टोटल एरिया ऑफ द शीट. एरिया ऑफ शीट कितना है A. सो ये आ जाएगा EA प्लस EA इज Q अपॉन एप्सिलॉन 0. ये क्लियर हुआ? DA इज द स्मॉल एरिया एलिमेंट ऑफ द शीट. छोटे छोटे एरिया एलिमेंट्स ऑफ शीट लोगे तो पूरी शीट बन जाएगी और पूरी शीट का एरिया कितना है A. तो ये आ गया 2 टाइम्स EA इज Q अपॉन एप्सिलॉन 0. E निकालना है इट्स Q अपॉन 2A E नॉट. बट याद करो Q अपॉन A चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड पर यूनिट एरिया इज कॉल्ड सरफेस चार्ज डेंसिटी डिनोटेड बाय सिग्मा. इसे कहते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी. हम पहले ये पढ़ चुके हैं. डाल दो ऊपर वैल्यू तो क्या आ जाएगा E is equal to sigma upon 2 epsilon 0. This is the required expression for electric field intensity at a point due to infinite plane sheet of charge. और इस expression से ध्यान से देखिए, क्या ये R पे depend कर रही है expression? नहीं कर रही है. इसका मतलब when you find electric field intensity due to infinite plane sheet of charge, it is always इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट फ्रॉम द शीट. शीट से कितनी दूरी पे निकाली जा रही है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी उस पे डिपेंड नहीं करती है. ये है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की एक्सप्रेशन शीट के एक सरफेस की वजह से. तो इस वाले सरफेस की वजह से कितनी आई सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन 0. इस वाले सरफेस की वजह से भी निकालोगे तो कितनी आएगी सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन 0. So, टोटल कितनी हो जाएगी टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू होल शीट पूरी शीट की वजह से सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन 0 प्लस सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन 0. इस वाले की ये इस वाले की भी इतनी निकलेगी तो टोटल कितनी हो जाएगी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन. तो किसी भी इनफाइनाइट प्लेन शीट के एक सरफेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होती है सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन 0 इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस. पूरी शीट की वजह से होती है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन 0 एंड इट इज ऑलवेज इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस. यू कैन गो थ्रू इट. एक बार ये फिगर बनाना तुम्हें आ जाए डायरेक्शंस बनाना आ जाए देन रेस्ट ऑफ द डेरिवेशन पार्ट इज वेरी इजी. यू कैन पॉज द वीडियो नोट डाउन दिस देन वी विल मूव ऑन टू द next application. Now moving on to the third application of Gauss theorem. This is expression, this has been many times asked in the CBSE final board exams. ये derivation बहुत बार पूछी जा चुकी है. All the applications because you get different sets and there is a probability that every set will have a different application. So expression for electric field intensity due to uniformly charged thin spherical shell or a hollow sphere. Kuch bhi bol sakte hain. Let karte hain. Mere paas ye spherical shell hai jiska center O hai aur radius chota r hai. Ise main plus Q charge de raha hu. Ye sara charge kahan distribute ho jayega? Surface the charge has been uniformly distributed over its surface. So let us consider a uniformly charged let us consider a spherical shell having center O radius r to which plus Q charge is given which gets uniformly distributed over its surface. So sara charge uske surface pe distribute ho gaya. Let karte hain ye koi point hai P jiska distance center se hai capital R. और इस पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू को फाइंड आउट करना है क्योंकि गॉस थ्योरम का यूज करना है. तो लेट करते हैं ये एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस लिया इस बार मैंने ये हमारा बन गया गॉसियन
सरफेस जिसका रेडियस कितना है कैपिटल आर। इस सरफेस पे अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, अपवर्ड्स, पॉजिटिव चार्ज है। और स्मॉल एरिया एलिमेंट अगर डीए लेंगे तो इसका परपेंडिकुलर वेक्टर भी कहां जाएगा, अपवर्ड्स, मतलब दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया 0 डिग्री। अब यूजिंग गॉस थ्योरम, इस एक्सप्रेशन में हमें तीन जगह इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड आउट करनी है। हम तीन जगह फाइंड आउट करेंगे, एक एट पॉइंट पी विच इज आउटसाइड द शेल, सेकेंड व्हेन पॉइंट लाइज ऑन द शेल, थर्ड व्हेन पॉइंट लाइज इनसाइड द शेल, और फिर हम इसे ग्राफिकली प्लॉट भी करेंगे। सो यूजिंग गॉस थ्योरम, अगर हम गॉस थ्योरम का प्रयोग करें तो क्या आएगा, phi of E is closed integral of E dot dA is equal to Q upon epsilon 0, dot हटा देते हैं तो आ जाएगा E dA cos theta Q upon epsilon 0, theta यहां कितना है 0 degree, ठीक है, spherical Gaussian surface है यहां, मैंने तुम्हें बताया था कि point objects हो तो उनके लिए हम spherical Gaussian surface भी लेते हैं, तो charge point charge है, theta 0, closed integral of E dA is equal to Q upon epsilon 0, electric field intensity Gaussian surface पे constant, Q upon epsilon 0, integration of dA, dA is the small area of the Gaussian surface, integrate करेंगे तो total surface area मिलेगा, so E into 4 pi capital R square is Q upon epsilon 0, या फिर E कितना हो गया 1 upon 4 pi epsilon 0 r square into q, यही आया। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट आउटसाइड इज 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एक शेल की वजह से होती है, at a point which lies outside the shell, और इसे तुम ऐसे भी लिख सकते हो, it's k q, so capital R आएगा, k q upon R square, ये electric field intensity की value है at a point outside। अब अगर if point P lies on the shell, तो क्या होगा? अगर point P shell के ऊपर आ जाए, ये point यहाँ आ जाए, इसका मतलब ये हो जाएगा दैट कैपिटल आर किसके बराबर हो जाएगा, स्मॉल आर के। सो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द शेल कितनी हो जाएगी, के क्यू अपॉन स्मॉल आर का स्क्वायर, सॉरी दिस इज अ स्टॉप गैप अरेंजमेंट, यू हैव टू डील विद इट फर्स्ट सेकंड। और इफ पॉइंट पी लाइज इनसाइड द शेल, अंदर आ जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगी। इसके दो कारण हैं। अगर ये पॉइंट पी स्फेरिकल शेल के अंदर आ जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, जीरो। नाउ व्हाट इज द रीजन, देयर आर टू रीजंस फॉर दिस, ध्यान से समझना। एक, जब पॉइंट पी बाहर था तो गॉसियन सरफेस बाहर बना, इट शुड इनक्लोज द चार्ज, कर रहा था। जब पॉइंट पी सरफेस पे आया तो गॉसियन सरफेस सरफेस पे बना, इट वाज इनक्लोजिंग द चार्ज, ट्रू। लेकिन जब पॉइंट पी शेल के अंदर आया, अगर वो कहीं यहां लाई करेगा, इसका मतलब गॉसियन सरफेस भी कहां बनेगा, शेल के अंदर। लेकिन गॉसियन सरफेस की प्रॉपर्टी है इट शुड इनक्लोज द चार्ज, तो अगर गॉसियन सरफेस शेल के अंदर आ गया तो वो चार्ज को कैसे इनक्लोज कर सकता है, इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इनसाइड क्या होगी, जीरो। दूसरा रीजन, सेकेंड रीजन इज, यू नो दैट व्हेन चार्ज इज गिवन टू अ हॉलो स्फेयर, इट गेट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर इट्स सरफेस। सो सारा चार्ज कहां है, सरफेस पे, अंदर तो चार्ज है ही नहीं, अंदर चार्ज कितना है, जीरो। इसीलिए इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमेशा क्या होगी, जीरो। दो रीजन है, याद रखना, इफ पॉइंट पी लाइज इनसाइड द शेल और स्फेयर, देन गॉसियन सरफेस हैज टू बी ड्रॉन इनसाइड, which is not possible because the property of Gaussian surface is that it should always enclose the charge. Second reason,
since charge inside the shell is zero, because once charge is given to a conductor, it gets uniformly distributed over its surface. So अंदर charge नहीं है, अगर charge ही नहीं है तो electric field क्या होगी? Zero. So तीन cases, electric field intensity outside KQ upon capital R square, since R was the distance of point P, on the sphere KQ upon small r square, since small r was the distance, inside it is always zero. You can pause the video, note down this, then I will plot all these three cases graphically. हम इसे graphically भी plot करेंगे. Pause करके इसको note down कीजिए, फिर मैं इसे graphically plot करता हूँ. Now, the graphical representation for the variation of electric field intensity due to uniformly charged shell or sphere. So, हमने देखा, जब हमने electric field outside निकाली, वो KQ upon capital R square आई. जब हमने electric field inside निकाली, वो KQ upon small r square आई. On निकाली, inside तो zero. और जब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड निकाली तो वो कितनी आई? जीरो. अब इस इंफॉर्मेशन को अगर हम ग्राफिकली प्लॉट करें, दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एंड दिस इज आर. ठीक है, यहां पर आर और कैपिटल आर बराबर है. इससे पहले मींस कैपिटल आर इज लेस देन स्मॉल आर, पर इससे आगे कैपिटल आर इज ग्रेटर देन स्मॉल आर. ठीक है, अब ये रीजन जहां कैपिटल आर स्मॉल आर से कम है, मतलब गॉसियन सरफेस स्फीयर के कहां है? अंदर. अगर गॉसियन सरफेस स्फीयर के अंदर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी? जीरो. सो इस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड क्या है? जीरो. ऑन द ऑन पे क्या है? मैक्सिमम. ये वैल्यू आई इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन, ये थी KQ upon R square. और इसके बाद जैसे जैसे R बढ़ता गया, E की वैल्यू क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी. तो ग्राफ विल कम डाउनवर्ड्स. दिस इज E आउटसाइड. दिस इज द वेरिएशन ऑफ ग्राफिकल वेरिएशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड विद डिस्टेंस ड्यू टू अ यूनिफॉर्मली चार्ज्ड शेल और स्फीयर. जब पॉइंट शेल के अंदर होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, जब शेल के ऊपर होगा, सरफेस पे होगा तो मैक्सिमम. जैसे जैसे सरफेस से दूर जाने लगेंगे, वैल्यू क्या होने लगेगी? कम होने लगेगी. सो दिस वॉज ऑल अबाउट गॉस थ्योरम्स एप्लीकेशंस. यू कैन पॉज द वीडियो, यू कैन रिवाइंड इट, नोट डाउन टाइम एंड अगेन. इन द नेक्स्ट लेक्चर वील स्टार्ट, वील डू फर्स्ट वील डू सम न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन applications of Gauss theorem, and then we'll start a new section called electric potential. Till then, stay safe, stay home. Jaan hai to jahan hai.